फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको X6 नियो एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आप अपने फ़ोन से कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है सामने वाले पर्सन को, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन से जो है कॉल हम किसी को करते हैं, तो हमारे फ़ोन से ना आवाज़ नहीं जाती है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है? देखिए, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को ना एक बार रिबूट कर लेना है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिख रहा है। आपको नीचे की साइड ना सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लेकर आएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो आपको अगले पेज में यहाँ पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना? अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको ना नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे की साइड ना एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको यहाँ पे ना नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपका ये पेज आता है, इसमें आपको ओके का बटन टैप करना है। तो आपका कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाता है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का जो माइक होता है नीचे की साइड में छोटा-सा, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है माइक में, जिसके कारण हमारे फ़ोन से ना आवाज़ नहीं जाती है। तो आपको जो है ना माइक को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो मोबाइल फ़ोन का जो माइक होता है ना, उसके अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं, ठीक है ना? तो ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को ना फैक्ट्री रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ना फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। आपको इस पेज में नीचे इरेज़ ऑल डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है ना कॉल करते समय जो आवाज़ नहीं जाती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना?